देखो सलाम वालेकुम। तो आपके लिए भाई का मादीन लेकर आया है, प्योर पंजान मादीन है भाईजान, सफ़ेद मकोई मादीन है। मतलब 100 करोड़ मतलब कुन पैरों 100 करोड़ भाईजान लोग कितनी पली मौज मादीन है भाई, किसी की होगी नहीं, देख लो। करो सो की क्वालिटी पंजाब बोलो नहीं, प्योर पंजान मादीन है भाई, पंजाब साइड की मादीन अपनी वाली प्योर पंजाबी मलाई मादीन है, बिल्कुल मलवाई। देख लो भाईजान लोग, बहुत ही कैली मादीन है भाईजान। लोकेशन है अपनी डासना गाजियाबाद, डासना में रेलवे स्टेशन भाई, जो चीज़ मिल जाएगी 1000 मादी मिल जाएगी भाई वाली आपको। बहुत ही कॉमेडी कीमत रखी है मादीन की, 1000 रुपये। बहुत छोटी कीमत है भाईजान, देख लो। करो सो क्वालिटी बोलो, पैरों पर 100 करो, मतलब क्वालिटी 100 करो, बहुत ही बेनज़ीर मादीन है, वीआईपी वाली। ठीक है जी, लो भाई 100 देखो, बहुत ही वीआईपी मादीन है, ऐसी नकली वकली मादीन है, उठा के ले बच्चे उड़ेंगे, खुद भी उड़ेगी मादीन भाईजान। लो करो 100 पैरों की क्वालिटी का, हर जी क्वालिटी 100 करो भाईजान मादीन की लो।